الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگو، عزیز بھائیو، اللہ کریم نے آگاہ فرمایا ہے کہ گناہ بھی ایک زہر ہے، اس کا ریئیکشن دیر سویر میں ضرور ہوا کرتا ہے. ان الذین یکسبون الاثم سیجزون، جسمانی لحاظ سے کچھ مادی چیزیں جسم کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں، اور جب آدمی اسے استعمال کر لے تو دیر سویر میں اس کا ریئیکشن اثر ضرور آتا ہے. اللہ نے بتایا ہے بادشاہوں کے بادشاہ کی نافرمانی زندگی میں اثر ضرور دکھاتی ہے، اس کا بھی اثر ہے. دیر سویر ہوتی ہے لیکن اس گناہ کا اثر ضرور ہوتا ہے. امام قیم رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، من عصى الله سلط الله عليه جنديان، جو شخص اللہ کی نافرمانی کرتا ہے اللہ اس پہ دو لشکر مسلط کر دیتے ہیں، اور وہ اس کے دل پہ مسلط رہتے ہیں، اور اس وقت تک جدا نہیں ہوتے جب تک کہ یہ توبہ نہ کر لے. اور وہ کیا ہیں دو لشکر؟ فرمایا الہم والحزن، وہ غم ہے، وہ بے چینی ہے. یہ ایسے گناہوں کی نحوست ہوتی ہے، جب تک آدمی توبہ نہیں کرتا غم اور حزن اس کی جان نہیں چھوڑتا. ہم کہتے ہیں کسی ماضی کا غم، کسی چیز کے نہ ملنے کا غم، ہم کہتے ہیں مستقبل کا غم، اور حزن کہتے ہیں کسی ماضی کا غم لگا ہے، دکھ لگا ہے، کھائے جا رہا ہے اندر سے. اور ہم ہے مستقبل کا خوف ہے، آئندہ کے حالات کا ڈر ہے، صحت کا ڈر کھا رہا ہے، مال کا ڈر کھا رہا ہے، معاش کا خوف کھایا جا رہا ہے، اور نہ جانے کون کون سا خوف کھایا جا رہا ہے. تو فرمایا کہ جب آدمی اللہ کی نافرمانی کرتا ہے تو اللہ یہ دو لشکر اس کے دل پہ مسلط کر دیتا ہے، اور جو اسے ڈستے رہتے ہیں، پریشان رکھتے ہیں، اور اس وقت تک اس کی جان نہیں چھوڑتے جب تک کہ یہ اس گناہ سے توبہ نہ کرے. المعاصی تضعف القلب، گناہ آدمی کے دل کو کمزور کر دیتے ہیں، گناہ آدمی کے دل کو کمزور کر دیتے ہیں. اور پھر اسے کون سی بیماریاں لگتی ہیں؟ اسے ہم لگتا ہے، حزن لگتا ہے، اس کے اندر عجز آتی ہے، یعنی وہ نیکیوں سے عاجز ہو جاتا ہے، کسل آتا ہے، نیکی کا ارادہ ہی نہیں کر پاتا، اس کے اندر جبن آتا ہے. جبن اپنی صحت سے، اپنی قوت سے، جہاں نفع اٹھانا ہوتا ہے نہیں اٹھا سکتا، بزدلی آ جاتا ہے. اس کے اندر بخل آ جاتا ہے، جہاں مال سے نفع اٹھانا ہے نہیں اٹھا پاتا. اس کی زندگی میں غلبت الدین وقہر الرجال، اس کی زندگی میں قرضے آ جاتے ہیں، اس کی زندگی میں ناحق لوگ اس پر مسلط ہو جاتے ہیں. المعاصی تضعف القلب، جب یہ دل گناہوں کی وجہ سے کمزور ہو جاتا ہے تو پھر اسے یہ بیماریاں لگتی ہیں.
जैसे डॉक्टर कहते हैं जब इसके अंदर विटामिन डी की कमी होगी तो फिर ये सारी बीमारियां घेर लेंगी, फिर इसे बहुत जल्दी ये बीमारियां इस पे मुसल्लत हो जाएंगी। और उस बीमार उस चूंकि वो जड़ है, कुव्वत की और ताकत की, जब वो चली जाए फिर उसके असरात कई सारी बीमारियों की शक्ल में नजर आती है। इसी तरह जब बंदे का दिल कमजोर हो जाता है गुनाहों की वजह से, फिर वहां हम आता है, वहां हजन आता है। एक न खत्म होने वाला गम और एक अनजाना सा खौफ, एक अनजानी सी बेचैनी, ये दिल जब कमजोर होता है तो फिर ये बीमारियां लगने लगती है। वल अज्ज वल कस, नेकी का इरादा ही नहीं कर पाता, कसल नेकी का इरादा ही नहीं कर पाता, और इस पर कोई ऐसी मुसीबत आ जाती है कि अज्ज नेकी से बिल्कुल ही आजिज हो जाता है। अल्लाह माफ फरमा, अल्लाह माफ फरमा। वल बुखल वल जुबन, इसके अंदर बुजदिली आ जाती है, इसके अंदर बुखल आ जाता है, और कोई ना हक इस पर ऐसा मुसल्लत होता है कि हर वक्त इसे परेशान रखता है। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ किया करते थे, اللهم اني اعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء। और जब आदमी का दिल कमजोर हो जाता है तो वो इन सारी कमजोरियों को खींचता है, ये सारी बीमारियां उसके अंदर आ जाती हैं। जहद अलबला वदर किशिका वसूल कवा वशमातत अलआदा, दुश्मन इसकी इस हरकत पर खुश हो रहा है, इसका दुश्मन इसकी इस हालत पे खुश हो रहा है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, हदीस कुदसी है, अल्लाह कहते हैं, अल्लाह हदीस कुदसी है, अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद कहते हैं, कसम है मेरी इज्जत की और मेरे जलाल की, कसम है मेरी इज्जत की और मेरे जलाल की, कि जब बंदा ऐसी हालत से ऐसी हालत की तरफ चला जाता है जो हालत मुझे पसंद थी, और फिर ऐसी हालात की तरफ चला गया जो जिंदगी मुझे पसंद नहीं, और जो आमाल मुझे पसंद नहीं, और जो हालत मुझे पसंद नहीं, तो फिर मेरी इज्जत और जलाल की कसम है मैं भी फिर उससे वो हालात ले लेता हूँ जो उसे पसंद थे, और उन हालात में उसे फेंक देता हूँ जो उसे पसंद नहीं। मन गजरा गुजरा अलई, जो खुद अपनी हालत बदल देगा अल्लाह भी उसकी हालत बदल देगा। नेकी कर रहा था गुनाहों में चला गया, शुक्र कर रहा था नशुकरी की तरफ चला गया, तो फिर अल्लाह के भी निजाम है, अल्लाह आफियत उठा लेगा, उकूबत में डाल देगा, सुकून उठा लेगा, परेशानी में डाल देगा, इज्जत हटा लेगा, जिल्लत में डाल देगा। मन गय्यरा गुय्यरा अलैहि इन अल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, अल्लाह तो तुम्हारी हालत खराब नहीं करता जब तक कि तुम अपनी हालात खुद खराब न करो। वमा रब्बुका बिज़ल्लामिन लिल-अबीद, अल्लाह तो किसी बंदे पे ज्यादती नहीं करता ना इंसाफी नहीं करता। ये अपना बोया हुआ है वो आज काटना पड़ रहा, जो बोया है वो आज काटना पड़ रहा, बाइख्तियार हुक्मरान उसकी नाफरमानी और उसकी हुक्म की अदूली को आदमी को कुछ वक़्त देता है और कुछ अहमियत देता है कि कानून शिकनी और फिर कानून की खिलाफ वर्जी कुछ अहमियत देता है, और कोई आदमी बादशाहों के बादशाह की नाफरमानी करे और ये समझे कि इसका मेरी जिंदगी में कोई असर नहीं होगा, तो मेरे अजीजों ये बड़ी भूल है, ये बड़ी भूल है और बहुत ही बड़ी भूल है। इन अल्लज़ीना यक्सबूनल इस्मा सयुजज़ूना बिमा कानू यक्तरिफून,
अल्लाह ने ये ऐलान कर रखा, ये आगाह फरमा दिया, देखो गुनाह करोगे सजा आएगी, देर सवेर होगी। अगर अपनी जिंदगी महफूज करना चाहते हो, नेकी की जिंदगी, तकवे की जिंदगी ऐसी है जैसे आदमी किले के अंदर महफूज हो जाता है, और जब आदमी उस किले से निकलता है, अमन के उस किले से निकलता है, सुकून के उस किले से निकलता है, फिर उसे खौफ के और अंदेशे उसे घेर लेते, फिर उसके लिए कोई हिफाजत नहीं, फिर उसके लिए कहीं सुकून और चैन नहीं है। सुभानअल्लाह, अल्लाह नेकी की जिंदगी दे दे और वो बीमार हो जाए, नेकी की जिंदगी दे दे, तकवे की जिंदगी दे दे, परहेजगारी की जिंदगी दे दे, और फिर उसके कोई तकलीफ आ जाए, आजमाइश आ जाए, वो ऐसी है जैसे घड़ी आप पानी में रखें, ऊपर नीचे दाएं बाएं पानी है, लेकिन आप कहते हैं ये घड़ी वाटर प्रूफ है, अंदर पानी नहीं जाता। सुभान अल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत नेकी के किले में जिंदगी दे देना भाई, और दाएं बाएं उस पर कोई मुसीबतें और बीमारियां भी आ जाएं, लेकिन इसका दिल गम प्रूफ होता है, इसका दिल गम प्रूफ होता है, इसका दिल खौफ प्रूफ होता है। यहाँ खौफ नहीं आता, यहाँ बेसकूनी नहीं आती, यहाँ बेचैनी नहीं आती, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसे अमन दे रखा है। तत्मईनुल कुलूब है, ये इसे अमन मिल चुका है। बीमारी इसकी जिंदगी में भी आएगी, बीमारी इसकी जिंदगी के अंदर भी आएगी, लेकिन ये दिल मुतमईन होगा। और सच कह रहा हूँ, बीमार भी नहीं है, बज़ाहिर सब कुछ घर में नजर आ रहा है, जिंदगी में नजर आ रहा है, लेकिन अल्लाह की नाफरमानी का रिएक्शन होगा, यहाँ एक खौफ होगा, यहाँ एक गम होगा, यहाँ एक हुज़्न होगा, यहाँ एक बेचैनी होगी, यहाँ एक बुज़दिली होगी, यहाँ एक बुख़ल होगा, और उस गुनाह की नहुज़त होगी, नेकी की तरफ कदम ही नहीं उठेगा। उस गुनाह का रिएक्शन होगा कि जहर भी खा रहा है और उसे निकाल भी नहीं पा रहा, तौबा भी नहीं कर रहा, माफी भी नहीं मांग रहा। तो अल्लाह की नाफरमानी का रिएक्शन है, अलमासी तदाफुल कल्ब, ये गुनाह आदमी के दिल को कमजोर कर देते हैं, फिर ये बीमारियां लगती, फिर ये रिएक्शन आता है। ये तो सब मानते हैं ना, सब मानते हैं, जिसमें विटामिन डी की कमी हो तो बहुत सारी बीमारियां आ जाती हैं, उस पर तो पूरा एतमाद है, और इस पर तो अल्लाह कह रहा है भाई, अल्लाह कह रहा है कि गुनाहों का रिएक्शन हुआ करता है। तो मेरे अजीजो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या किया करते थे, जब रजब का महीना आता, रजब का महीना, तो आप दुआ किया करते थे, अल्लाहु बारिक ली फी रजबा व शाबाना व बल्लिगनी रमदाना, अल्लाह मेरे रजब में बरकत दे दे, मेरे शाबान में बरकत दे दे, और मुझे रमदान का महीना दे दे। महीनों पहले उस महीने का इंतजाम होता, खेती करने वाला काश्तकार होता है ना, और जब वो इस बात की फिक्र कर लेता है, इस बात की फिक्र कर लेता है कि खेत अच्छा हो, फल पूरा आए, आप यारी अच्छी हो, तो पहले उस जमीन की सफाई करता है, अच्छे अंदाज से उस जमीन की सफाई करता है, ताकि जब बीज डालू ना, काश खाती खेती पूरी आए, जब बीज डालू तो उसकी खेती पूरी आए, पहले मेहनत करता है वो, सफाई करता है, जमीन नरम करता है, उसके दाएं बाएं हिफाजत के नक्शे बनाता है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को समझाया है, अपनी उम्मत को समझाया है, बड़ी खूबसूरत माहौल आ रहा है, बड़ा शानदार मौसम आ रहा है, अभी से कोशिश करो, अपने दिल की दुनिया की जो जमीन है ना, इससे जितने कांटे हैं, जितनी गंदगियां हैं, यहाँ गुनाहों की जितनी जुल्मतें हैं, जिस कदर हो सकता है इसे साफ करना शुरू करो,
ताकि फिर जब यहाँ अनवारो बरकात का बीज डलेगा उसमें बड़ी रोशनी होगी, उसके बड़ी बरकतें होंगी, उसकी फिर बड़ी ताकत होगी। वरना तो आता है ये मौसम, चला जाता है ना, आता है और चला जाता है। तो मेरे अजीजो, जिंदगी वो खूबसूरत होती है, वो कामयाब जिंदगी होती है, वो मुबारक जिंदगी होती है जिसकी जिंदगी में अल्लाह की नाफरमानी, जिसकी जिंदगी में अल्लाह की नाफरमानी, चाहे वो नाफरमानी खालिक के हक में है, चाहे वो मखलूक के हक में। गुनाह गुनाह है भाई, छोटा बड़ा नहीं होता भाई, कोई कोई ऐसा नहीं करता कि छोटी चंगारी है इसे कपड़ों में रख लो, इसे बैग में रख लो, इसे बिस्तर पे रख लो। वहां तो अकल काम करती है ना मियां, छोटी चंगारी से भी बड़ी आग भड़क जाती है। अगर इससे गफलत की, इससे पूरा घर खाकसर हो जाएगा। और यहाँ रिवाज अजीब चल पड़ा है जो सभी कर रहे हैं ना भाई, मैं बड़े गुनाह तो नहीं कर रहा ना। अल्लाह करीम कह रहा है वज़रु ज़ाहिरल इस्मि व बातिना, अरे सारे गुनाह छोड़ दो, जहरी है या बापनी है, छुपी हुई है या खलबतों और तन्हाइयों के हैं, जिस्म के हैं या बातिन और दिल के हैं। वज़रु ज़ाहिरल इस्मि व बातिना, हर एक के अंदर जहर का असर है। छोटा सांप है घर में आने दो, कोई बात नहीं, बड़ा सांप है इससे बचना चाहिए, छोटा सांप है कोई बात नहीं आने दो, नाना बच्चे हैं, बच्चियां हैं, इसके अंदर भी जहर होता है, जान ले लेगा, जान ले लेगा, वहां अकल काम करती है। छोटा सांप जहर इसमें भी है, वहां तो बड़ी अकल से काम लेता है, और यहाँ अल्लाह कह रहे हैं, अल्लाह के रसूल कह रहे हैं। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा बड़े आदमी हैं, बड़े आदमी और बहुत ही बड़े हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके इल्म के लिए दुआ दी थी, और सहाबा में कुरान फहमी में, कुरान कुरान की तफसीर में सबसे आगे इमामुल मुफस्सिरीन थे, इमामुल मुफस्सिरीन। किसी ने पूछा अब्दुल्लाह एक शख्स है नफली इबादत बहुत करता है, गुनाह भी करता है, गुनाह भी करता है। दूसरा शख्स वो है जिसकी जिंदगी में फराइज और वाजिबात हैं, नफली इबादत तो ज्यादा नहीं कर पाता लेकिन गुनाह भी नहीं करता, इन दोनों में महफूज कौन है, खतरात से महफूज कौन है, नेकी करता है, नेकी करता है। और दूसरा आदमी नेकी ज्यादा तो नहीं कर पा रहा नफली, लेकिन गुनाह भी नहीं करता। तो फरमाया जो शख्स गुनाह नहीं करता अगरचे नफली इबादत की कसरत नहीं, वो ज्यादा महफूज है, वो ज्यादा महफूज है। तो मेरे अजीजो, अगर नफली इबादत ज्यादा न भी हो पाई तो इतनी बड़ी बात नहीं, लेकिन अल्लाह के लिए कुछ ऐसा हो जाए हमारी जिंदगी में कि हमारी जिंदगी में अल्लाह की नाफरमानी, हमारी जिंदगी में अल्लाह की नाफरमानी ना हो। कुछ सुबह ऐसा कर लें, कुछ शाम ऐसा कर लें, कुछ अपनी जिंदगी के हफ्ते महीने ऐसे कर लें कि हमारी जिंदगियां गुनाहों से पाक होने लग जाए, फिर देखिए इस जिंदगी की लुत्फ भी मिलेगा, इस जिंदगी में बरकतें भी मिलेंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि जब आदमी गुनाहों से पाक जिंदगी गुजारता है तो फिर अल्लाह की बरकतें इस पे होती हैं। और बरकत किसका नाम है, नेमत छोटी हो या बड़ी लेकिन अल्लाह उसका नफा बढ़ा देते, अल्लाह उसका नफा बढ़ा देते हैं, अल्लाह उसका फायदा बढ़ा देते हैं। और जब गुनाहों की नहूसत होती है तो नेमतों के नक्शे बहुत बड़े होते हैं लेकिन उसमें नफा खत्म हो जाता है, उसमें जिंदगी का लुत्फ और मजा खत्म हो जाता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत भाई हमें नेकी और तकवे की जिंदगी नसीब फरमाए, और हर किस्म के खता और गुनाह पर सच्ची निदाम और शर्मिंदगी नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।